वो कहेंगे कि सर आप पाकिस्तान को कुत्ता क्यों बोलते हैं, तो आप हमको बोलेंगे बताइए। हम तो खामखा बदनाम है। देखो भाई छोड़ो, अब हम इसको जूम करके दिखाते। लो कोई बात, हम झूठ बोलेंगे, कभी शिक्षक झूठ नहीं बोलता है। इफ यू डोंट बिलीव सी ऑन गूगल, अगर हमारे पे भरोसा नहीं है तो गूगल पे देख लीजिए।